Hi guys, this is Amardeep Srivastav and welcome to my channel GATE-ESE Simplified. In this question, this is a question series which I have started. In this question, I have taken from a DC distribution system, that is DC. DC distribution system. Normally, this type of question can be easily framed out in GATE and engineering systems examination and also in many small PSUs. So also this is a question which I have taken from GATE previous year book. Previous year question. So this is utna bhi bahut zyada tough question nahi hai, but isse bahut sara DC ka basics clear ho sakta hai aap logo ka. For this question, in this question they have asked, is a DC distribution system is shown in figure. Ek DC distribution system diya hua hai jo ye figure de rakha hai. With load currents are marked. Okay, they have told that they have marked the load current, but there is no current in the load, as these are the loads current. So you can say that this is the load 1, that is 10 ampere is going to the load 1. Ye 20 ampere is load 2 mein ja raha hai, ye 30 ampere load 3 mein ja raha hai, ye 15 ampere load 4 mein ja raha hai. We will have to calculate also this point voltage is VP and this point voltage is VQ is also given, and VP minus VQ is 3 volt. It's already given in the question. The value of the voltage VP for the minimum voltage of 220 volt at any point along the feeder is. अब देखो पहली बात तो ये है कि हमको VP की value find करनी है. We will have to calculate the value of VP. तो VP की value find करने हैं, और एक चीज और mention है question में कि minimum voltage जो है वो 220 volt है किसी भी एक point पे across this feeder point. So, पहले हम लोगों को ये जानना होगा कि वो मिनिमम वोल्टेज पॉइंट कौन सा है. ठीक है, अगर हम लोग मिनिमम वोल्टेज पॉइंट जान लेते हैं, देन इट विल बी वेरी इजी फॉर अस टू कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ द रेस्पेक्टिव वोल्टेज वीपी दैट दे हैव आस्क्ड इन द क्वेश्चन. तो ये इजी हो जाएगा. तो अगर आपको कोई भी नॉलेज नहीं है फीडर का, सबस्टेशन का, डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम का, देन ऑल्सो यू कैन सॉल्व दिस क्वेश्चन, दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन वेरी इजिली. बिकॉज यहाँ पे कुछ नहीं है, आपको बस नोडल और केसीएल केवीएल का पूरा खेल हो जाएगा यहाँ पे. लेट्स टेक, आई एम टेकिंग एज करंट आई अक्रॉस दिस. ओके, अब मान लो करंट आई यहां से फ्लो कर रही है, मैंने वीपी के क्रॉस और वीपी से मैंने करंट लिया, इसको आई माना. यहाँ पे इस पॉइंट पे अगर पी पॉइंट पे हम देखते हैं तो ये 10 एम्पियर यहां फ्लो कर रहा है, तो वट विल बी दिस करंट वैल्यू? दिस करंट वैल्यू विल बी आई माइनस 10 एम्पियर. ओके, similarly when this current will flow through this point, that is R, it will be I minus 30, as ye 20 ampere is load pe distribute ho ja raha hai. theek hai, ab is tarah yahan pe aayega I minus 30 hoga, fir ye 30 ampere chala gaya to ye total current kya ho jayega? I minus 60 ho jayega. theek hai, and then 50 ampere is here, you can see. to ab yahan se maine current ko distribute kar liya, current distribution humko pata chal gaya segment ka, current aise aise distribute ho raha hai. तो अब हमको क्या करना होगा? ऑल्सो इन द क्वेश्चन इट इज ऑल्सो गिवन दैट, अब ये क्वेश्चन में ये भी दे रखा है कि वीपी माइनस वीक्यू वो हमारा 3 वोल्ट है. तो इसकी हेल्प से हम आगे का प्रोसीजर करेंगे. इजी क्वेश्चन है, जस्ट हमको केसीएल केवीएल पे ध्यान रखना है. देर इज नो नीड टू जस्ट नो द कंसेप्ट ऑफ पावर सिस्टम एनालिसिस, देर इज नो नीड ऑफ एनीथिंग, जस्ट यू हैव टू नो द बेसिक वैल्यू ऑफ केसीएल एंड केवीएल इन दिस क्वेश्चन. तो अब वीपी माइनस वीक्यू हम करते हैं, वीपी माइनस वीक्यू एज 3 वोल्ट दे रखा है, तो ये क्या हो सकता है? वीपी माइनस वीक्यू. ठीक है, अब एक चीज और देखो, ये हर फीडर का रेजिस्टेंस वैल्यू दे रखा है 0.1, 0.15 एंड 0.2. सो अब हम लोग क्या लिख सकते हैं? वीपी माइनस वीक्यू. वीपी माइनस वीक्यू क्या हो जाएगा? दिस फीडर रेजिस्टेंस इनटू द फीडर करंट विच इज फ्लोइंग थ्रू द 0.1 ओम रेजिस्टर. सो यू कैन राइट इट एज 0.1 इंटू आई माइनस 10. सिंपली वी कैन राइट दिस एज दिस ऑल्सो, प्लस for this feeder also 0.15 into I minus 30 plus 0.2, that is for the third feeder, into I minus 60. You can write it like this. Simply I have calculated VP minus VQ from here. अब ये calculate करना बहुत easy था, because network theory तो मेरे according सबको थोड़ा बहुत आता ही होगा इस question को लगाने के लिए. So on solving, VP माइनस VQ क्या दे रखा है? VP माइनस VQ दे रखा है 3. 3 इक्वल्स टू, अब जब इसको सॉल्व करोगे क्या आएगा? 0.1i माइनस 1 प्लस 0.15i
minus 4.5 plus 0.2i minus 12. अब इसको जब सॉल्व करोगे आप तो यहां पे i की वैल्यू आ जाएगी. फ्रॉम दिस यू कैन कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ i. ये आएगी आपको 45.55 एम्पियर. यहां पे i की वैल्यू क्या आ रही है 45.55 एम्पियर. ठीक है, अब 45.55 एम्पियर आ गई मुझे. अब मुझे i की वैल्यू पता चल गई तो मैं ड्रॉप्स निकाल सकता हूं, डिफरेंट डिफरेंट ड्रॉप्स. सो यू कैन सी दैट. तो अब फीडर पे जाते हैं, फीडर को देखो. VP माइनस VR क्या होगा? VP माइनस VR क्या होगा? VP माइनस VR इज सिंपली 0.1 इंटू आई माइनस 10, और I हमको पता है 45.55 है. तो यहां पुट करेंगे 0.1 इंटू 45.55 माइनस 10, दैट इज 0.1 इंटू 35.55. यू कैन राइट इट लाइक दिस. सो व्हाट यू विल गेट एज VP माइनस VR जो आएगी आपको वो उसकी वैल्यू होगी 3.55 वोल्ट. ठीक है, तो अब आपको VP माइनस VR मिल गया 3.55 वोल्ट. सिमिलरली VP माइनस VS, दैट इज दिस पॉइंट जो फीडर पे है, इस पॉइंट VP से लेके मैं VS का ड्रॉप फाइंड करूंगा. तो सिंपल है, कुछ नहीं करना. I माइनस 10 इंटू 0.1 प्लस I माइनस 30 इंटू 0.15 इज VP माइनस VS. यहां से एक आ जाएगा VP माइनस VS, तो वो क्या आएगा 0.1 I माइनस 10 प्लस 0.15 इंटू आई माइनस 30. यही तो होगा VP माइनस VS. अब हमको यहां से VP माइनस VS निकल जाएगा. इसको हम सॉल्व करेंगे, I की वैल्यू 45.55 मैंने पहले निकाल रखा है, तो इसकी वैल्यू आएगी आपको 5.8825 वोल्ट. ठीक है, मुझे VP माइनस VR पता चल गया, VP माइनस VR पता चल गया. ठीक है, अब इन दोनों वैल्यू को, ये पहली वैल्यू मुझे पता है VP माइनस VR, और VP माइनस VS पता चल गया. ठीक है, एंड ऑल्सो VP माइनस VQ भी दे रखा है जिसकी वैल्यू 3 वोल्ट है ऑलरेडी. अब इस तीन इक्वेशन से VP की पॉइंट की वैल्यू हमको फाइंड करनी है. और एक और चीज जान लो, अगर आपको पता करना है कि कौन से नोड पे मिनिमम पोटेंशियल है, तो उसके लिए एक तरीका मैं आपको बताता हूं. अब जैसे I की वैल्यू आ गई 45, मान लो 45.55, या मैंने मान लेता हूं कि 45 आ रही. अब देखो 45 माइनस 10 कितनी होगी, यहां से 35 फ्लो करेगी. मान लो मैंने मान लिया कि 45 एम्पीयर फ्लो कर रही है, यहां से क्या होगा 45 माइनस 30 दैट इज 15. यहां पे जाएंगे 45 माइनस 60, यहां क्या हो रहा है माइनस 15, दैट इज करंट का डायरेक्शन रिवर्स हो रहा है. जो हम लोगों ने कंसीडर किया एजम्पशन द डायरेक्शन ऑफ करंट फ्लो, उसका रिवर्स हो रहा है. मतलब इस पॉइंट का वोल्टेज जो होगा वो मिनिमम होगा. तो एक ट्रिक मैं बता दे रहा हूं आपको, टू कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ मिनिमम पोटेंशियल यू विल हैव टू नो कहां पे किस पॉइंट के बाद मेरा जो करंट की वैल्यू वो रिवर्स हो रही है. ये जान जाओ आपका काम हो जाएगा. तो बस इतना ध्यान रखना, ये मतलब ये तो हम लोग पता कर सकते हैं कि कहां पे हो रहा है. और हम लोगों ने पहले से ही तीन इक्वेशन निकाल रखा और VP माइनस VQ हमको पता है. सो वोल्टेज को डिफरेंट पॉइंट पे वोल्टेज पुट करने के बाद VR माइनस VP हमें पता है, VP माइनस VS पता है, VP माइनस VR पता है, और सबकी वैल्यू पता है. तो इससे अब इतना तो कैलकुलेट हम कर लिए, ये तो पता चल गया करंट कहां पे मेरा रिवर्स हो रहा है. करंट रिवर्सल पता चल गया, मतलब पता चल गया VS पे मेरा मिनिमम पोटेंशियल है. ठीक है, और क्वेश्चन में VS पे मिनिमम पोटेंशियल दे रखा है, और VS मिनिमम पोटेंशियल जो है वो क्वेश्चन में दे रखा है मेरा 200 वोल्ट. यू कैन सी द क्वेश्चन, दे हैव ऑलरेडी मेंशन दैट द वैल्यू ऑफ द वोल्टेज VP फॉर मिनिमम वोल्टेज ऑफ 220 वोल्ट. अब कह रहा है मिनिमम वोल्टेज 220 होगा, तो क्या करेंगे. ठीक है, सो VS इक्वल टू 220 वोल्ट, सॉरी माय मिस्टेक. तो VS पता चल गया हमें, और भी तीन तीन कंडीशन पता है. VP माइनस VS 5.88 वोल्ट है, VP माइनस VR 3.55 वोल्ट है, और VP माइनस VQ हमें 3 वोल्ट दे रखा है. उसको सॉल्व करेंगे हम तो हमको VP की वैल्यू आएगी 225.88 वोल्ट. तो बस इतना मुझे ये बताना था कि जब भी कोई ऐसा फीडर क्वेश्चन हो, पॉइंट ऑफ मिनिमम पोटेंशियल बोले अगर निकालने के लिए, तो आप सिंपली करंट को डिवाइड करना. करंट को डिवाइड करने के बाद इतना पता करना कि करंट रिवर्स कहां पे हो रहा है, किस पॉइंट पे मेरा करंट का डायरेक्शन जो हमने एज्यूम किया उसका रिवर्सल आ रहा है. अब जिस पे रिवर्सल आ रहा है उस पॉइंट का जो वोल्टेज होगा वो आपका मिनिमम पोटेंशियल देगा. सिंपल, और ये तो क्वेश्चन बहुत ही सिंपल था. बट यू कैन ऑल्सो रेफर सो मेनी क्वेश्चन, देयर आर सो मेनी क्वेश्चन इन डीसी फीडर्स इन इधर इन गेट प्रीवियस ईयर और इन ईएससी प्रीवियस ईयर. यू कैन ऑल्सो सॉल्व कन्वेंशनल क्वेश्चन ऑल्सो, एंड आई हैव गिवन द लिंक ऑफ माई टेलीग्राम चैनल इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. यू कैन ऑल्सो ज्वाइन दैट सो दैट वी विल बी इन टच फॉर सच क्वेश्चन. दीज क्वेश्चन आर वेरी बेसिक इन नेचर, बट आई विल प्रोवाइड मोर एंड मोर क्वेश्चन एंड मोर एंड मोर कंसेप्चुअल क्वेश्चन. Even for civil services mains question also, even and engineering services mains question also. Stay in touch. Thank you.